हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्नो साजिद। और आज मैं आपको इस लैमिनेटर का अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं। और ये काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न है। आप जैसे कोई शॉप में देखते हो उससे बहुत मॉडर्न है ये, और इसका प्राइस भी काफ़ी कम है। तो इसके अंदर क्या डिफरेंस है, क्या नया है और क्या ऑटोमेटिक चीज़ है, वो सब इस वीडियो में मैं देखने वाला हूं। और मैं लैमिनेट करके भी आपको दिखाऊंगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड है या फिर अगर आप नया लैमिनेशन मशीन खरीदना चाहते हैं लेकिन आप कन्फ्यूज़ है पुराना वाला लेना चाहिए या नया लेना चाहिए, तो आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए। यहाँ पे मैं आपको पूरा डिटेल्स में दिखाने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक टेक्नो साजिद यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री में है। और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आता है तो सबसे पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है उसका बॉक्स। यहाँ पे आप इसका तस्वीर देख सकते हो, बहुत मॉडर्न दिखता है ये। और यहाँ पे हॉट एंड कोल्ड लेमिनेशन, प्रोफेशनल क्वालिटी लेमिनेशन, ये सब डिटेल्स में लिखा है। मैं आपको सब कुछ बता दूंगा बाद में। अभी इसको अनबॉक्स करते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई सील वगैरह कुछ भी नहीं है। छोड़ो, इसको खोल लो पहले। तो यहाँ पे ये मिलती है लेमिनेशन मशीन, और ये पावर केबल इसके साथ ही अटैच्ड है। ठीक है, तो चलो इसको बाहर निकाल लेते हैं। और आपको लैमिनेट करने के लिए कुछ पेपर आपको फ्री में मिलती है इसके साथ। तो ये है हमारा लैमिनेशन मशीन। तो काफ़ी लाइट वेट है, ज़्यादा भारी नहीं है ये। यहाँ पे लिखा है इंसर्ट सील्ड एज फर्स्ट। तो सील्ड एज जो है वो पेपर का, वो इधर इंसर्ट करना है। और यहाँ पे अगर मैं इसको खोलता हूँ, यहाँ पे आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हो, STLA3। तो A3 साइज़ तक की पेपर को ये लैमिनेट कर सकता है। तो यहाँ पे पावर LED है और यहाँ पे रेडी का LED है। और यहाँ पे आप इसको कोल्ड, ऑफ और हॉट, ये तीनों मोड चेंज कर सकते हो। पीछे आपको मिलती है रिलीज़ बटन, रिलीज़ स्विच, इसका क्या काम है वो भी देखेंगे। और इसके अलावा और कुछ भी यहाँ पर नहीं है। ठीक है, तो चलो इसको पहले पावर देते हैं। और टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो ऑटोमेटिक ही होगा शायद, मुझे भी पता नहीं। तो ये है इसका पावर कॉर्ड, और इसमें अर्थिंग नहीं है। चलो इंसर्ट करते हैं इसको, और यहाँ से इसका पावर ऑन करना पड़ेगा। मुझे हॉट चाहिए अभी, तो ये हॉट। और उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेशन जैसा कुछ हुआ, और ये ऑन रहते वक्त इसके ऊपर टच नहीं करना है। ठीक है, अभी मैं कुछ जुगाड़ करता हूँ कुछ लैमिनेट करने के लिए। तब तक उसका जो रेडी LED है उसको ऑन होने दो, क्योंकि वो गर्म होगा, उसके बाद ही जाके वो ऑन होगा। और लैमिनेशन करने के लिए आपको ऐसा कुछ पाउच चाहिए। ये A4 साइज़ का है, ये छोटा ID कार्ड वाला, और ये आधार कार्ड लैमिनेट करने का है। तो यहाँ पे मैं ये दोनों पिक्चर को, इस ID कार्ड को लैमिनेट करने का जो पाउच है उसके अंदर मैं देने वाला हूँ। और ये 125 माइक्रोन का है। ठीक है, तो ऐसे हमें इसके अंदर अभी इंसर्ट करना है। और ये जो सील्ड एज है आप देख सकते हो, वहाँ पे जो लिखा था ये सील्ड एज, और इधर से आप इसको खोल सकते हो। तो ये वाला जो हिस्सा है उसको यहाँ पे इंसर्ट करना है। ठीक है, लेकिन अभी तक ये रेडी नहीं हुआ, तो इसको रेडी होने के लिए वेट करते हैं। और ये जो पावर LED है, यहाँ पे आपको कैमरा में दिख रहा है ब्लिंक कर रहा है, लेकिन एक्चुअली ये ब्लिंक नहीं कर रहा है। ये रिफ्रेश रेट की वजह से ऐसा होता है। ठीक है, अभी ये रेडी हो चुका है, और मैं स्क्रीन पर लिख दूँगा टोटल कितना टाइम लगा मुझे यहाँ पर ये रेडी होने में। ठीक है, ये रेडी हो चुका है। अभी मुझे यहाँ पे सिंपली इसको इंसर्ट करना है, और ये ऑटोमेटिकली अंदर चला जाएगा। और ये हो चुका है लैमिनेट। गरम है थोड़ा। ठीक है, ये लैमिनेट हो चुका है, और इसका क्वालिटी मुझे ठीक ठाक ही लग रहा है। तो ये शायद ऑटो मोड पे, ये तो था फोटो पेपर 180 GSM वाला। अभी मैं एक नॉर्मल A4 पेज, कितना GSM का होता है मुझे पता नहीं, उसको मैं लैमिनेट करके आपको दिखाता हूँ। तो ये एक नॉर्मल A4 पेज है। ये A4 साइज़ के लिए पाउच है, इसको इसके अंदर देना है। तो उसके लिए इसका जो ओपन साइड है वो मुझे यहाँ पे देखना है। तो ये है इसका ओपन साइड। अभी इसके अंदर मुझे ये रखना है। ठीक है, इसके अंदर मैंने यहाँ पे रख दिया। तो अभी इसको इसके अंदर देना है। तो चलो देखते हैं। तो ये हो चुका है, और ये भी गर्म है थोड़ा। ठीक है, तो ये लैमिनेट काफ़ी अच्छी तरीके से हो चुका है, और इसका क्वालिटी भी आप अगर आवाज़ सुन सकते हो।
ठीक है, तो ये भी ठीक से हो चुका है। अभी लास्ट टेस्ट एक बाकी है, जो नॉर्मल पुराना वाला लैमिनेटर होता है उसमें यहाँ पे जो स्विचेस होता है उसमें एक स्विच होता है उसको पीछे लाने का, उसका स्विच मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा है, यहाँ पे है भी नहीं। और इधर एक नॉब जैसा कुछ होता है जिससे आप अगर मान लो कोई पावर कट हुआ है तो वो तो बीच में अटक जाएगा, तो आप उस नॉब के मदद से उसको बाहर निकाल सकते हो। तो इसमें वो फैसिलिटी मुझे लगता है रिलीज़ बटन से होगा, तो चलो उसको भी देख लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो अभी इसके अंदर मुझे यहाँ पे इंसर्ट करना है और ये आप देख सकते हो अंदर जा रहा है। और अभी मुझे यहाँ पे पावर कट करना है, अगर आप देख सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया पावर कट। अभी क्या होगा, अभी ये जो है ये तो बाहर नहीं निकलेगा, तो अभी देखते हैं इसका जो रिलीज़ बटन है उससे इसको बाहर हम लोग निकाल सकते हैं कि नहीं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो बाहर नहीं निकल रहा है, तो ये जो रिलीज़ बटन है इसको इधर प्रेस करके रखना है और ये बाहर निकल गया। ठीक है, तो ये तो था, मैंने थोड़ा ज़ोर से इसको खींच लिया, लेकिन वापस एक बार ट्राई करते हैं। इसको वापस मैं पावर पे लगा देता हूँ और ये अभी तक रेडी है, अच्छी बात है। चलो इसको वापस यहाँ से इंसर्ट करते हैं और ये अंदर जा रहा है, आप देख सकते हो। और ये है पावर कट। ठीक है, अभी इसको मुझे थोड़ा ज़ोर से ही खींचना है, लेकिन नहीं आ रहा है, मतलब थोड़ा आ रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे प्रेशर देना पड़ रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको रिलीज़ कर देता हूँ और उसके बाद ये इजीली निकल रहा है। ठीक है, तो रिलीज़ बटन का काम हो चुका है। तो उधर जो नॉब था उसका काम ये रिलीज़ बटन कर रहा है। ठीक है, और यहाँ पे एक और चीज़ मुझे टेस्ट करना है, वापस मैं इसको पावर पे लगा देता हूँ। और ये जो कोल्ड बटन है इसका क्या काम है, चलो इसको कोल्ड करते हैं। अच्छा, कोल्ड करने से क्या होता है एक बार देखने दो। ओके, ये तो गर्म है, लेकिन कोल्ड करने का फ़ायदा क्या हुआ फिर, मुझे पता नहीं ये कोल्ड का क्या काम है। अगर आपको पता है इस कोल्ड का क्या काम है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताओ। और मैं इसका जो फुल रिव्यू वाला वीडियो आएगा, क्योंकि इसका प्राइस बहुत कम है नॉर्मल जो पुराना वाला लैमिनेटर होता है उससे, उसके लिए मुझे इसको फुल टेस्ट करना पड़ेगा और उसके बाद मैं आपको इसका फुल रिव्यू वाला वीडियो दूंगा। तो उस वीडियो में मैं आपको ये कोल्ड बटन का क्या काम है वो भी मैं आपको बताऊंगा रिसर्च करके। तो चलो अभी के लिए ये लैमिनेटर तो एकदम ठीक ठाक से काम कर रहा है, ये ऑफ़ कर देता हूँ मैं। और इसका डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, तो आप जाके चेक कर लो। और इस कोल्ड बटन का क्या काम है आप ज़रूर बताना। ठीक है, तो ये है स्टॉक STLA3 इस लैमिनेटर का अनबॉक्सिंग, और उसके साथ साथ मैंने इसका काम आपको दिखा दिया। और इस लैमिनेटर को मैं पिछले 10 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। ये जो वीडियो मैंने अभी तक आपको दिखा है वो 10 दिन पहले का है, आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ 10 दिन बाद, तो फुल एंड फाइनल रिव्यू मैं अभी दे सकता हूँ। ये लैमिनेशन मशीन बहुत अच्छा है, आप इसको आराम से परचेस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका जो प्राइस है वो अराउंड 1500 से 1600 रुपीज़ के बीच में है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हो। बहुत अच्छा लैमिनेटर है, तो आप खरीद सकते हो। और ये कोल्ड बटन का क्या काम है मुझे अभी तक समझ में नहीं आया, अगर आपको पता है तो आप कमेंट जरूर करो। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि मैं आपको ठीक से सब कुछ समझा पाया। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी हेल्प हो या आपको कुछ नया जानकारी मिली है तो प्लीज़ आप इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और जो भी कन्फ्यूजन है, क्वेश्चन है, एज ऑलवेज कमेंट करो, मैं जल्द से जल्द आपकी मदद करने की कोशिश करूँगा। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आप सब लोग अच्छे रहे, स्वस्थ रहे एंड ऑलवेज बी हैप्पी एंड कीप स्माइलिंग। थैंक यू।